भाई साहब रुको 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 रुको। तो आज के व्लॉग में आप लोगों को बताऊंगा स्टॉप वर्क अथॉरिटी के बारे में। ऐसे अकेले में नहीं कुछ होगा। अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट बहुत ज़्यादा ठंडी ठंडी हवाएं मदोच। डे 2 बहुत ज़्यादा तेज़ हवा चल रही है, हाई स्पीड विंड। आई डोंट थिंक कि मेरा आवाज़ सही क्लियर आ रहा होगा या नहीं, लेकिन एनी हाउ अच्छी बात यह है कि हम डे 2 में भी 4 बजे उठ गए हैं। सो लेट्स डू सम एक्सरसाइज फर्स्ट, आफ्टर दैट इसके बाद देखा जाए। लेकिन अच्छी बात यह है कि हम सुबह सुबह सवेरे सवेरे उठे अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह डे 2 डन। सबसे मुश्किल काम सुबह उठना, एक्सरसाइज करना होता है, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गया। ईशा की नमाज की तैयारी करेंगे और नाश्ते की, फिर ड्यूटी पे जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू डे 2। इंशाल्लाह आज भी मज़े के व्लॉग बनेंगे, सो स्टे ट्यून। स्टार्ट कार्ड वगैरह हो गया, आज टीबी हो गया और इक्विपमेंट चेक लिस्ट भी। ज़्यादा रमल उड़ रहे हैं, बहुत ज़्यादा ठंडी ठंडी हवाएं चल रही है। ये रोड वर्क के लिए पूरे बैरिकेशंस मदोच। अच्छा जनाब, सो आज के व्लॉग में आप लोगों को बताऊंगा स्टॉप वर्क अथॉरिटी के बारे में। मतलब कि हर बंदे के पास, चाहे लेबर हो जो भी हो, वो कोई अनसेफ काम देखे तो फ़ौरन उसको स्टॉप कर सकते हैं। और या आगे बता सकता है सेफ्टी ऑफिसर को या फोरमैन को या इंजीनियर को, जो भी होता है उसको बता सकते हैं। सो उसके बारे में आज एक डेमो भी है कंफाइंड स्पेस का, वो भी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। लेकिन स्टॉप वर्क अथॉरिटी का मतलब ये होता है कि कोई भी बंदा कोई भी अनसेफ काम देखे उसको फ़ौरन रोक सकता है, ठीक है। मसलन कोई अगर परमिट नहीं है, विदाउट परमिट कोई जाता है, जो ये डेमो में आप लोग देखेंगे, या कोई भी ऐसा अनसेफ काम हो जिसमें बहुत ज़्यादा ख़तरा हो और कोई भी बंदा उसको देखे तो उसको फ़ौरन स्टॉप करेंगे। ये एक डेमो है और आज सब वर्कर को इसके बारे में बताएंगे, स्टॉप वर्क अथॉरिटी के बारे में। सो आप लोगों को भी कुछ ना कुछ सीखने को मिल जाएंगी। हेलो भाई साहब रुको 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 रुको। क्या कर रहे हो आप? इसके अंदर काम है, इसे जाना पड़ेगा। आपके पास इसका स्टार्ट कार्ड है? आज आपके पास कन्फाइंड स्पेस का परमिट है इधर का? इसका गैस टेस्ट भी हुआ है या नहीं? आपको पता नहीं है तो आप इसके अंदर जाओगे, आपको कुछ भी हो सकता है। आपको फॉरमैन भी नहीं है इधर। किधर है फॉरमैन साहब आपके? होगा शायद बाहर है। सेफ्टी वाले भी नहीं है तो आप उनको बिना पता कि आपके साथ कोई आदमी भी नहीं है, आप इसके अंदर जा रहे हो, कुछ हो गया तो आपको कौन जिम्मेदार है? सॉरी सर, मेरे को गलती हो गई, मेरे को पता नहीं था। अपने फॉरमैन को तो इन्फॉर्म करना चाहिए ना आपको, या क्या फॉरमैन ने भेजा अपनी तरफ से जा रहे हो आप? नहीं, मैंने भेजा, मैं अपनी तरफ से जा रहे थे, पर मेरे को गलती हो गया, पता नहीं था। नहीं, ये आपको पता है ये लाइफ क्रिटिकल वायलेशन है। अगर आपको कुछ हो गया या किसी ने देख लिया तो आपको प्रॉब्लम बनेगा। ओके, जब भी आपने काम करना है इसके लिए पहले सबसे पहले गैस टेस्ट करवाना है, उसके बाद इसका परमिट होगा और मैन का आपका इधर होना जरूरी है, सेफ्टी का आपका स्टार्ट कार्ड, उसके बाद आप इसके अंदर काम करोगे। ठीक है। ऐसे अकेले में नहीं कुछ होगा तो कोई भी जिम्मेदार
पासपोर्ट होना चाहिए। परमिट के बाद आपका गैस टेस्ट, ये लाजमी 3 चीज़ें होनी चाहिए। कन्फाइंड स्पेस में आप लोगों ने काम करना, ये नहीं है कि 2 मिनट का काम है, आपको ये तो नहीं पता कि इसके अंदर कुछ है, कुछ जहरीली गैस नज़र तो नहीं आती ना, क्या आती है नज़र गैस। परमिट नहीं होगा तो ये लाइफ क्रिटिकल वायलेशन है कन्फाइंड स्पेस में। परमिट परमिट के ऊपर कॉम्पिटेंट पर्सन के साइन, सेफ्टी मैनेजर के साइन। ये ले लो।